साथियों नमस्कार, आदाब। कला, साहित्य और संस्कृति के इस नए मंच पर आपका खूब खूब स्वागत है, अभिनंदन है। लाल पत्थर लाल मिट्टी लाल कंकड़ लाल बजरी, लाल पत्थर लाल मिट्टी लाल कंकड़ लाल बजरी, फिर खिलेंगे ढाक के बन, फिर उठेगी फाक कजरी। साथियों, कविता की ये प्यारी सी पंक्तियाँ तार सप्तक के बड़े कवियों में शुमार किए जाने वाले गिरिजा कुमार माथुर जी के हैं। आज पूरा का पूरा हिंदी समाज गिरिजा कुमार माथुर का जन्म दिवस मना रहा है। आपका जन्म 22 अगस्त सन 1919 को मध्य प्रदेश के अशोक नगर में हुआ था। आपकी इंटरमीडिएट की पढ़ाई ग्वालियर से तथा एमए अंग्रेजी आपने लखनऊ विश्वविद्यालय लखनऊ से किया। देश के एकमात्र टीवी चैनल दूरदर्शन में उपनिदेशक के पद पर भी आपका कार्य करने का एक लंबा अनुभव रहा है। आपने शुरुआती दौर में ब्रज भाषा में कविताएं की थी और आपका प्रसिद्ध काव्य संग्रह मंजीर है। कहा जाता है कि जिसकी भूमिका सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी ने लिखी थी। मैं वक्त के हूँ सामने के लिए आपको साहित्य अकादमी पुरस्कार भी प्राप्त हुआ था। इसके अतिरिक्त आपको व्यास पुरस्कार भी प्राप्त हुआ है। साथियों, आज इस मंच पर हम अपने कवि गिरिजा कुमार माथुर जी की एक लंबी और प्रसिद्ध कविता ढाक बनी के बन को सुनेंगे। कविता की ये पंक्तियां: लाल पत्थर लाल मिट्टी लाल कंकड़ लाल बजरी, लाल फूले ढाक के बन, डाग गाती फाक कजरी। सनसनाती साँझ सोनी वायु का कठला खनकता, झिंगुरों की खंजड़ी पर झांझ सा बिहड़ झनक झनकता। कंटकित बेरी करौदे महकते हैं झाप झोरे, सुन्न है सागौन के बन कान जैसे पात चौड़े। दूह टीले टोरियों पर धूप सूखी घास भूरी, हार टूटे देह कुबड़ी चुप पड़ी है गैल बूढ़ी। ताड़ तेंदु नीम रेंजर चित्र लिखी खजूर पातें, छाह मंदी डाल जिन पर उगती है शुक्ल रातें। बीच सूने में बनेले ताल का फैला अतल जल, बीच सूने में बनेले ताल का फैला अतल जल। थे कभी आए यहाँ पर छोड़ दमयंती दुखी नल, भूख व्याकुल ताल से ले मछलियां थी जो पकाई, शाप के कारण जली ही वे उछल जल में समाई। है तभी से सांवली सुनसान जंगल की किनारी, है तभी से ताल की सब मछलियां मनहूस काली। पूर्व से उठ चांद आया स्याह जल में जगमगाता, बन चमेली की जड़ों से नाग कसकर लिपट जाता। कोश भर तक केवड़े का है गसा गुंजान जंगल, उन कटीली झाड़ियों में उलझ जाता चांद चंचल। चांदनी की रैन चिड़ियां गंध कलियों पर उतरती, ढूंढ लेती नैन गोरे पांख दौरे बंद करती। गंध घोड़े पर चढ़ी ढुलकी चली आती हवाएं, टाप हल्के पड़े जल में गोल लहरें उछल जाएं। सो रहा बन ढूह सोते, ताल सोता तीर सोते, प्रेत वाले पेड़ सोते, सात तल के नीर सोते। ऊंधती है रोद करवट ले रही है घास ऊंची, मौन दम साधे पड़ी है टोरियों की रास ऊंची। सांस लेता है बियाबा, सांस लेता है बियाबा, डोल जाती सुन्न छाहें। हर तरफ गुपचुप खड़ी है जनपदों की आत्माएं। ताल को है पार ऊंची उतर गलियारा गया है, नीम कंजी इमलियों में निकल बंजारा गया है। बीच पेड़ों की कटन में है पड़े दो चार छप्पर, हाड़िया मचिया कटौते लठ मुदड़ बैल बखर। राख गोबर चरी आंगन लेज रस्सी हल कुल्हाड़ी, सूत की मोटी फतोही चक्का हसिया और गाड़ी। धुआं कुंडों का सुलगता भोगता कुत्ता शिकारी, है यहाँ पर जिंदगी की साप नल का स्याह भारी। भूख की मनहूस छाया जबकि भोजन सामने हो, आदमी हो ठीक रेसा जबकि साधन सामने हो। घन वनस्पति भरे जंगल और यह जीवन भिखारी, सांप नल का घूमता है, सांप नल का घूमता है। भोतरे हैं हल कुल्हाड़ी, हल की जिसकी नोक से बेजान मिट्टी झूम उठती। सभ्यता का चांद खिलता जंगलों की रात कटती। आईनों से गांव होते, आईनों से गांव होते, घर न रहते धूल कूड़ा। जब न जाता जिंदगी पर युगों का इतिहास घुरा, मृत्यु सा सुनसान बनकर जो बनेला प्रेत फिरता। खाद बन जीवन फसल की लोक मंगल रूप धरता, रंग मिट्टी का बदलता नीर का सब पाप धुलता।
रंग मिट्टी का बदलता, नीर का सब पाप धुलता, हरे होते पीत ऊसर स्वस्थ हो जाती मनुष्यता। लाल पत्थर लाल मिट्टी लाल कंकड़ लाल बजरी, फिर खिलेंगे ढाक के बन फिर उठेगी फाक कजरी, फिर खिलेंगे ढाक के बन फिर उठेगी फाक कजरी। साथियों, कवि गिरिजा कुमार माथुर की आपने एक लंबी और प्रसिद्ध कविता ढाक बनी के बन को सुना। अगर ये कविता आपको पसंद आए तो आप जरूर इसे लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद।